इस वक्त दिल तोड़ देने वाली खबर आ रही है। देश के सबसे लोकप्रिय शो सीआईडी के सबसे मशहूर किरदार फ्रेडरिक्स यानी कि दिनेश फडणीस का निधन हो गया है। हॉस्पिटल में एक्टर वेंटिलेटर पर थे और अपनी जिंदगी की जंग लड़ते लड़ते हार गए। वो सिर्फ 57 इयर्स के थे। दिनेश मुंबई के हॉस्पिटल में भर्ती थे, जहां पर उन्होंने अपनी आखिरी सांसें ली। सीआईडी के दूसरे एक्टर नरेंद्र गुप्ता ने इसकी जानकारी सबसे पहले दी है। उन्होंने एक्स पर इस चीज की जानकारी दी थी। पहले ये खबर थी कि दिनेश को हार्ट अटैक आया था, फिर बाद में पता चला कि उनका लीवर डैमेज हो गया था और उनकी हालत लगातार खराब होती जा रही थी। उनकी हालत में किसी तरह का सुधार नहीं आ पा रहा था।